हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग सब बढ़िया होंगे यार। बहुत दिनों बाद वीडियो बना रहे हैं हम लोग, करीब करीब 55-60 दिन हो गए। इतना बड़ा गैप कभी नहीं आया इस चैनल पे वीडियोस ना आई हो। मैक्स टू मैक्स 4 से 5 से 6 दिन गैप आया था, आज से पहले कभी आया होगा तो। बट ये डिमांड थी यार, थोड़ा मेरे पेपर आ रहे थे सेकेंड ईयर के, तो वो मुझे पढ़ना था। और ट्रस्ट मी, पिछले 2 महीने दम निकल गई यार। ऐसा मुझे ऐसा रियलाइज़ नहीं, टाइम मेरे पास कहीं था वीडियो बना देता मैं, ऐसा नहीं था मेरे पास, कभी भी टाइम रहा ही नहीं। ठीक है, तो वो ब्रेक ज़रूरी था एग्ज़ाम को पास करने के लिए। ऐसा है यार, एमबीबीएस में आप तो हो ही सब लोग, ठीक है, आप मुझसे पढ़ते हो। एमबीबीएस में मैक्सिमम बच्चा एमबीबीएस का ही पढ़ रहा है कहीं ना कहीं मेरे से। तो आपको पता है बहुत मतलब फ़ाइट एक दो दिन में नहीं होती है वहाँ पे, है ना। काफ़ी 1 महीना पढ़ना ही पड़ता है अच्छे से, जब आप पास हो पाओगे बस। ठीक है, तो वही मैं थोड़ा बहुत करा उस टाइम पे। अब चलो मैं फ्री हो गया हूँ, प्रैक्टिकल बाकी हैं, अभी स्टार्ट होंगे मेरे परसों से प्रैक्टिकल। तो वो हल्का फुल्का बिजी रहूँगा, इतना ज़्यादा उसमें स्ट्रेस नहीं होता। ठीक है, हो जाते हैं वो तो। बट थ्योरी यार करनी पड़ती है। ठीक है, तो अब हम क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं अपनी सीरीज़। जो भी हम पढ़ रहे थे कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम पढ़ रहे थे, किसमें, फिजियोलॉजी के अंदर। तो अब हम पढ़ेंगे हार्ट साउंड। इससे पहले मैंने क्या पढ़ाया था, इससे पहले मैंने कार्डिक साइकिल पढ़ाई थी, है ना। और उससे पहले मैंने कुछ एक्शन पोटेंशियल कैसे बनता है वो बताया था। ये करीब करीब 2 महीने हो चुके हैं मेरे को इस टॉपिक को पढ़ाए हुए। तो जब भी आप ये वीडियोस देखोगे मेरी, आपके लिए तो लगातार होगी, बट मेरे लिए काफ़ी बड़ा गैप आ गया है। ठीक है, ये चीज़ सब पर्सनल लेवल पे। तो फिर कोई बात नहीं, है ना। आप तो वीडियोस लगातार देखो तो आप इतना फील नहीं कर पाओगे, बिकॉज बच्चा अभी तो मुझसे कोई नहीं पढ़ रहा है इस तरीके से, है ना। फर्स्ट ईयर में भी आए हो जस्ट आप। ठीक है, ओके। तो ये सब हमने करा। अब हम स्टार्ट करते हैं हार्ट साउंड के बारे में। अच्छा खासा लेक्चर है, काफ़ी 3 दिन से मैं पता है फ्री हो चुका था। मेरा प्रैक्टिकल खत्म, मेरे पेपर ख़त्म हो गए, 4 दिन हो गए हैं। बट पता नहीं अंदर से मोटिवेशन नहीं मिल रही थी। एक बहुत दिन से मैं सो नहीं पा रहा था, पेपर चल रहे थे, कुछ हो रहा था, थक गया था बहुत ज़्यादा। ठीक है, और पता नहीं मोटिवेशन से वीडियो से ब्रेक आ गया था ना, वो फ्लो टूट गया था। बट उस फ्लो को वापस से लेके आते हैं यार, काम तो करना है। ठीक है, काम तो करना है। ठीक है, क्योंकि अब यही है, अब काम तो करना है, तो इसलिए हम अब स्टार्ट करते हैं हार्ट साउंड को पढ़ाना। ठीक है, तो यही सब है। अगर आप पढ़ चुके हो मेरे से, अब आप सेकेंड ईयर में आ गए हो, क्योंकि मैक्सिमम ऑडियंस इस मोमेंट पे वही है मेरे पास, जो पढ़ती थी पहले, अब नहीं पढ़ती, क्योंकि अब वो सेकेंड ईयर में आ गई है। तो प्लीज़ अपने जूनियर्स को बताइए, ठीक है, बहुत हेल्प होगी मेरी। अदरवाइज काम तो चल ही रहा है। ठीक है, चलिए, है ना। तो स्टार्ट करें, हार्ट साउंड पढ़ते हैं। अब देखो मैं क्या बोल रहा हूँ, हार्ट साउंड क्या है। हमने कार्डिक साइकिल पढ़ी। कार्डिक साइकिल क्या होती है, एक हार्ट बीट बनने में जितने जितने इवेंट हुए, है ना, साइकिल में हुए, हमने पढ़ा था पूरे स्टार्टिंग में। ठीक है, तो जो जो इवेंट हुए उस इवेंट में कुछ साउंड्स आती हैं। ठीक है, एक हार्ट बीट बनने में, यानी कि एक कार्डिक साइकिल होने में कुछ साउंड्स आती हैं। तो वो साउंड्स कैसे आ रही है, रीज़न क्या है उनका पीछे का। ठीक है, अगर वो साउंड नॉर्मली तो आती हैं, अगर उनमें कुछ वेरिएशन आ रही है तो इसका मतलब हम कुछ डायग्नोस भी कर सकते हैं। समझ में आ रहा है। नॉर्मली हमारा S1 साउंड, S2 साउंड आ रहा है, ठीक है, लेकिन हमें S3 साउंड भी दिख रहा है, हमें S4 साउंड भी दिख रहा है, जो हमें नॉर्मली स्टेथोस्कोप से नहीं समझ में आता। तो हम कुछ डायग्नोस भी कर सकते हैं। ठीक है, डॉक्टर यहाँ पे लगाता है ना स्टेथोस्कोप, वो फील करता है, हार्ट रेट फील कर लिया, चलो ठीक है। उसके बाद वो जो साउंड का गैप हो गया, साउंड कितनी इंटेंसिटी से आ रहा है, ठीक है, कितने ड्यूरेशन के लिए आ रहा है, इस सब से भी हम चीज़ों को डायग्नोस कर सकते हैं। तो जो टॉपिक है हार्ट साउंड, ये कहीं ना कहीं फिजियोलॉजी में थोड़ा बता दूंगा मैं आपको। S1 का रीज़न ये है, S2 की फ्रिक्वेंसी ये है, S2 का ये है, जो भी है छोटी मोटी बातें। बट ये मोर और लेस जो क्लिनिकल पर्सपेक्टिव इसका आएगा वो मेडिसिन पढ़ के ही आएगा आपको। तो ये टॉपिक मोर और लेस मेडिसिन का ही है। बट अगेन कोई बात नहीं, टॉपिक है, आता है एग्जाम में, थोड़ा बहुत क्या पता आ जाए, बट पता होना चाहिए, पढ़ते हैं तो। ठीक है, अदरवाइज क्लिनिकल एक्सपेक्ट कैसे इसको डायग्नोसिस में आप कोरिलेट करोगे, तो वो आप मेडिसिन में ही पढ़ोगे। ठीक है, सेकंड ईयर में भी नहीं पढ़ाते कुछ ऐसा। ठीक है, चलो अब मैंने क्या बात करता हूँ, अब बात करते हैं हार्ट साउंड की। तो हार्ट साउंड क्या है, कुछ साउंड जो ऑरिजिनेट हो रही है ड्यूरिंग द कार्डिक साइकिल। एक मैंने रिकॉर्डिंग ऑन कर दी, हाँ, कार्डिक साइकिल। ठीक है, द साउंड प्रोड्यूस बाय मैकेनिकल एक्टिविटी ऑफ हार्ट ड्यूरिंग कार्डिक साइकिल। मतलब आप देखोगे बहुत से वॉल्व बंद हो रहे हैं, वॉल्व, एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व, सेमिलुनार वॉल्व, है ना, जैसे हम आर्टिक वॉल्व बोला था हम लोगों ने। ठीक है, तो ये वॉल्व आपके बंद होंगे तो उसमें साउंड आएगी। आपका फ्लो ऑफ ब्लड, जब आपका रैपिड फिलिंग होती थी, पढ़ रहे हो ना, कार्डिक साइकिल के बाद ही पढ़ना है इसको, है ना। रैपिड फिलिंग के टाइम पे कुछ साउंड आएंगी। आपका कुछ कॉन्ट्रैक्शन ऑफ मसल्स इंस्टॉल कर रही है यहाँ पे, उस टाइम पे कुछ साउंड आ रही है। ठीक है, तो ये कुछ एक्टिविटी है, मैकेनिकल एक्टिविटी है, जिनकी वजह से कुछ साउंड्स बनती हैं, तो उसे मैं बोलता हूँ हार्ट साउंड्स बोलता हूँ। तो हमारे पास कुल मिला के कितनी हार्ट साउंड है, 4 हार्ट साउंड है।
S1 S2 S3 S4, S1 S2 S3 S4, जिसमें से स्टार्टिंग की 2 है वो आपकी क्लासिकल है, यानी कि हर इंसान में ये आनी ही चाहिए जिंदा है तो, ठीक है, और सुनाई देनी चाहिए सिंपल स्टेथोस्कोप से। स्टेथोस्कोप लगाया और आपको वो सुनाई आनी पड़ेगी, सुनाई आनी चाहिए, ठीक है। तो ये S1 S2 की बात हो गई है। S3 एंड S4 आपके कुछ इसमें थोड़े बहुत छोटे छोटे पेज हैं, अभी आगे चल के बताऊंगा मैं, ठीक है। बट आपको समझना है S1 S2 पहले समझते हैं हम लोग, फिर S3 फिर S4 समझते हैं, ठीक है। चलो तो पहले समझते हैं S1 साउंड। तो S1 साउंड कब आती है, अभी सिंपल समझो, जब आपका एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल्व बंद होता है। एट्रियो वेंट्रिकुलर वाल्व बंद होता है। कब बंद होता है, आ जाओ आ जाओ, कहाँ पढ़ाया था, कहाँ पढ़ा, यहाँ पढ़ाया था, ये देखो, यहाँ पे जब हुआ था आपका क्या, आइसो वॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन में, है ना। यानी कि ये रफ कर दूं हल्का सा, यानी कि जब ये वॉल्व ओपन है, जब ये वाला हिस्सा वेंट्रिकल वाला हिस्सा कर रहा है कॉन्ट्रैक्ट, तब यहाँ प्रेशर बढ़ रहा है, मान लो 6 हो गया, और यहाँ पे कितना था, एट्रियम में 5 है, तो ये वॉल्व बंद हो जाएगा। जैसे ये वॉल्व बंद, एक सेकेंड, जैसे ये वॉल्व बंद हुआ तो एक साउंड आई, क्या बोलोगे, S1 साउंड आई। ये तो आपको लेफ्ट वाले हार्ट का हिस्सा दिखा रहा हूं मैं, ऐसे राइट में भी सेम टाइम पे हो रहा होगा, समझा मैं क्या बोल रहा हूँ। लेफ्ट वॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन में आपका AV वॉल्व बंद होते हैं, एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व बंद होते हैं, राइट साइड के भी लेफ्ट साइड के भी साथ में, तो एक साउंड आती है, ठीक है, उसको बोलूंगा S1 साउंड। तो अब समझ में आ रहा है हम लोगों को क्या बताया मैंने आपको कि रीजन क्या है S1 साउंड के आने का, क्लोजर ऑफ एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्व, ठीक है। और कब होता है ये, आइसोमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन पीरियड में। कितना आसान है, अगर कार्डियक साइकिल पड़ी हुई है तो आप समझ में आ जाएगा, है ना। तो ये आपकी 2 बातें, थोड़ा ये साउंड लंबा चलता है, 0.10 से लेकर 0.17 सेकेंड, काफी लंबा समय है रिलेटिव टू S2 S3 S4 साउंड से, ठीक, काफी लंबा समय है ये। अब ये आपको कब कहाँ बेस्ट सुनाई देगा, आपको मिड क्लैविकुलर लाइन, क्लैविकल है, ठीक है, यहाँ से 20 लाइन खींचोगे, और जो 5th इंटरकॉस्टल स्पेस है, 5th इंटरकॉस्टल स्पेस है लेफ्ट साइड में, है ना, लाइन, एक लाइन ये, एक 5th इंटरकॉस्टल वाली इस लाइन जहां मीट करेंगे दोनों, देखो यार, चलो लेफ्ट, यहाँ पे आपने क्या पूछा, लेफ्ट साइड पे आपने मिड क्लैविकुलर लाइन खींची क्लैविकल के बीच से, ठीक है, और 5th इंटरकॉस्टल से जहां पे दोनों लाइन मीट करी, वहां पे आप स्टेथोस्कोप लगा, आपको बेस्ट सुनाई देगी, ठीक है। क्या सुनाई देगा, लब, है ना, लब, अरे बचपन समझ में आता है, लब डब करते रहते हैं, ठीक है। तो धक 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 नहीं, लब डब, ओके। तो यहाँ पे क्या है, LUB, ठीक है। ये थोड़े लंबे समय की है, सॉफ्ट है, क्योंकि हाई लो पिच है, सॉरी लो पिच है, ठीक है। अगर मैं ECG पे देखूं तो मुझे कहाँ मिलेगा ये, चलो आ जाओ। अगर आपने ये पढ़ा था लास्ट टाइम मैंने पढ़ाया था, इस मोमेंट पे देखो, यहाँ पे नीला, ये वाला रेड वाला क्या है, एट्रियम, और नीला वाला क्या है, ये बैगन ब्लू जो भी है, पर्पल, ये क्या है आपका वेंट्रिकुलर। इस पॉइंट पे जो वेंट्रिकुलर ज्यादा हो रहा है, देखो नीला वाला जब ऊपर जा रहा है, ये दिख रहा है, अरे देखो, कलर चेंज करूं, ये वाला देखो ऊपर जा रहा है, इस मोमेंट पे आपका वॉल्व बंद हो गया है, क्योंकि एट्रियम से जैसे ही ज्यादा प्रेशर वेंट्रिकल का होगा वैसे ही वॉल्व बंद हो जाएगा, ठीक है। तो इस टाइम पे जो ECG आई है वो R है यहाँ पे, है ना, R के पढ़ाऊंगा ECG भी, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, ये कब दिखेगा आपको, कोइंसाइड विद द पीक ऑफ R वेव। तो अगर आपने सिंपल सा लास्ट क्लास देखी होगी तो देखो, इस मोमेंट पे आपके वॉल्व बंद हुए, कौन से वॉल्व, AV वॉल्व, कलर चेंज करते हैं, AV वॉल्व, इस मोमेंट पे आपकी यहाँ पे R वेव आ रखी है। याद करना तो याद कर लो, मैं दिखा तो दिया ही मैंने, ठीक है, ऐसे है, ओके। तो ये हो गया आपका यहाँ फर्स्ट हर्ट साउंड। अब आते हैं सेकंड हर्ट साउंड पे। तो सेकंड हर्ट साउंड दूसरे वाले वॉल्व बंद होते हैं, कौन से वाले, ये तो एट्रियोवेंट्रिकुलर थे, S2 आते हैं सेमी लूनर वाले वाल्व, है ना, आयोटिक वॉल्व वगैरह। तो ये आगे क्लोजर ऑफ सेमी लूनर वॉल्व। अब एक सेकंड, पेन को नहीं चल रहा, हाँ, ये वाले वॉल्व बंद हो रहे हैं। अब ये वाले वॉल्व कब बंद होने बताए थे मैंने कार्डियक साइकिल के अंदर, वापस आओ, यहाँ पर आओ, यहाँ पे प्रोटोडायस्टोल पे, है ना, प्रोटोडायस्टोल पे कब, जब यहाँ पे 120 प्रेशर पहुंच गया था, पूरा गिर गया था, 80 हो चुका था, 80 से जब नीचे हुआ था द वॉल्व बंद हो गए थे, ये वाले वॉल्व बंद हो गए थे। मैं काफी दिनों बाद ये टॉपिक गैप आया है वीडियोस में, बट मैं समझता हूँ कि आप तो इस वीडियो को तुरंत देख रहे होगे इसके बाद ही, ठीक है।
तो आप समझ जाओगे। तो S2 साउंड आएगा कब, जब आयोटिक वाल्व बंद हुए हैं। समझ में आ रहा है? अरे यार थोड़ा सा फ़ोन की मेमोरी फुल हो गई थी तो अपना वीडियो पॉज हो गई, मैंने ध्यान नहीं दिया। चलो आ जाओ। तो मैं सेकंड हर्ट साउंड पढ़ा रहा था आपको। तो सेकंड हर्ट साउंड मैंने बताया सेमील्यूनर वाल्व से क्लोज होने पे होती है, और कब होता है ये, प्रोटोडायस्टोल पे, है ना, बता दिया था ना यहाँ पे, देखो बता दिया था मैंने, हाँ यहाँ बता दिया था मैंने, प्रोटोडायस्टोल पे। ठीक है, वॉल्व बंद हुए तो S2 साउंड आई, दोनों वॉल्व, लेफ्ट साइड पे राइट साइड पे। ठीक है, आयोटिक वाल्व एक पल्मोनरी वाल्व होता है, दोनों वाल्व। ठीक है, चलो तो ये मैं बता दिया। थोड़ा सा टाइम इससे कम है, 0.1 सेकेंड यानी 0.10 सेकेंड, है ना, वहां पे कितना था 0.17 सेकेंड तक था, थोड़ा टाइम कम है इसका। ओके, अब यहाँ पे इसका ये शॉर्ट ड्यूरेशन है बिल्कुल, हार्श, हाई पिच और साउंड आएगी डब, है ना, DU भी बोल देते हैं। ठीक है, डब लब डब लब डब, नॉर्मल साउंड है, नॉर्मल साउंड है। ठीक है, अब ये कब आता है, कोइंसाइड विद एंड ऑफ टी वेव। चलो देखें एक बार, आ जाओ आ जाओ, ECG कहाँ है, ये रही। क्या बोला मैंने, S2 साउंड आती है जब आपके सेमी लूनार वाल्व क्लोज होंगे, यानी कि आयोटिक वाल्व, है ना, आयोटिक वाल्व, अगर मैं लेफ्ट की बात कर रहा हूं तो। ठीक है, चलो तो कहाँ बंद हो रहे थे, इस मोमेंट पे, है ना, इस मोमेंट पे बंद हो रहे थे। ठीक है, जैसे देखो ये प्रेशर है, जो वेंट्रिकुलर प्रेशर है वो कम हो गया आयोटिक वाले से, तो वैसे इस मोमेंट पे वॉल्व बंद हो जाते हैं, वॉल्व बंद हो जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे क्या चल रहा है, टी वेव, तो ये टी वेव हो गया। ठीक है, कहाँ गया, हाँ टी वेव है यहाँ पे, तो यही बोल रहे हैं, ये कोइंसाइड विद एंड ऑफ टी वेव, तो टी वेव जब खत्म होने वाली होगी इस टाइम पे हो गया। अब ये मैं ECG पढ़ाऊंगा तो और अच्छे समझ में आ सकता है। ठीक है, कोशिश करते रहेंगे हम लोग, समझ के रहेंगे। ठीक है, चलो तो ये दो बातें मैंने बताई। अब थोड़ा ना ये क्लिनिकल समझो, थोड़ा सा एक दो अप्लाइड चीजें आती हैं। एक आता है टर्म आपका रीडुप्लीकेशन ऑफ हर्ट साउंड। इसका मतलब क्या, मेरी बात समझो। S1 साउंड क्यों आ रही थी, S1 साउंड इसलिए आ रही थी कि आपके जो एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व हैं वो बंद हो रहे थे। कौन कौन से होते हैं, ट्राइकस्पिड, अगर मैं बात करूं, है ना, राइट साइड में ट्राइकस्पिड, लेफ्ट साइड में बाइकस्पिड, ये दोनों वाल्व एक साथ बंद होते हैं तो S1 साउंड आती है एक साथ, एक बार में। लेकिन ये दोनों एक साथ नहीं हो रहे, थोड़ा लैग आ गया, बाइकस्पिड पहले ट्राइकस्पिड बाद में, या ये पहले या ये बाद में, कुछ भी हो गया, एक लैग आ गया, मतलब क्या हो गया, स्प्लिटिंग ऑफ साउंड हो गई। फिर स्प्लिटिंग ऑफ साउंड, जो कि साउंड एक साथ होके S1 आनी चाहिए थी, अब वो हल्का लैग आ रहा है, तो इससे क्या बोलेंगे, रीडुप्लीकेशन ऑफ हर्ट साउंड, दो बार साउंड आ रही है, ये भी पैथोलॉजिकल हो गया। ठीक है, अब ये क्या, सॉफ्ट हर्ट साउंड की, जो हर्ट साउंड की जो सॉफ्टनेस बढ़ गई, मतलब लो BP की वजह से, है ना, या फिर ज्यादा आ रही है, हाई BP में ज्यादा कुछ बड़े बड़े टर्म नहीं ले सकता, बड़े बड़े टर्म मैं लेने को ले सकता हूँ, हाइपरट्रोफी हो गया, ये वगैरह वगैरह, है ना, वेंट्रिकल हाइपरट्रोफी की वजह से हो सकता है, बहुत से बड़े बड़े टर्म ले लूंगा, लेकिन कोई सेंस बनता नहीं है इस चीज का। अभी आपको हाइपरट्रोफी का मतलब ही नहीं पता होगा, तो आराम से सीढ़ी पर चढ़नी है, फर्स्ट सीढ़ी चढ़ रहे हो, सेकंड ईयर में आओगे बहुत कुछ सीखोगे, फिर थर्ड फोर्थ में मेडिसिन सीखोगे, तो इस कुछ आसान लगेगा। ठीक है, चलो तो ये तीन बातें मैंने बता दी आपको। ओके, अब आते हैं थर्ड हार्ट साउंड के ऊपर। थर्ड हार्ट साउंड, तो ये आपका पैथोलॉजिकली होता है, नॉर्मली पैथोलॉजिकली होता है, बट ये फिजियोलॉजिकल भी हो सकता है, किसमें, बच्चों में, या फिर जो बहुत अच्छा एथलीट हो, जिसकी बहुत रिगरस ट्रेनिंग हुई हो, है ना, तो ये फिजियोलॉजिकल भी हो सकता है। ठीक है, इसको आप स्टेथोस्कोप लगाया एक एथलीट की बॉडी में, ऐसे लगाया, और आपको सुनने में आ रहा है, तो S3 साउंड सुनने में आ रहा है, तो इसका मतलब आप बोलोगे कोई दिक्कत है क्या, नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, ये सिंपल एथलीट है तो सुनने में आ सकता है, छोटा बच्चा है सुनने में आ सकता है। लेकिन एक नॉर्मल इंसान के अंदर वो एथलीट भी नहीं है और बच्चा भी नहीं है नॉर्मली, ठीक है, तो उसमें ये S3 साउंड नहीं सुनने मिलेगा बाय यूजिंग स्टेथोस्कोप। एक अलग डिवाइस लेंगे हम लोग, माइक्रोफोन लिखा है, हाँ लिखा है माइक्रोफोन, है ना, इसका इस्तेमाल किया, एम्पलीफाई वगैरह करते हैं चेस्ट पे लगा के, ठीक है, लाउड स्पीकर पे सुनते हैं, फिर तो उसमें सुन सकते हैं, लेकिन सिंपल स्टेथोस्कोप में ये साउंड नहीं सुनने मिलेगी। जैसे S1 S2 सुनने मिल रही थी आपको, सिंपल लगाया डॉक्टर ने सुन लिया, लेकिन ये S3 साउंड नहीं सुनने मिलेगी नॉर्मल इंसान में, उसके लिए एक अलग डिवाइस लगाने मिल रहा है, माइक्रोफोन। लेकिन एक इंसान मेरे पास आया, एक पेशेंट मेरे पास आया, मैंने स्टेथोस्कोप लगाया, मुझे किसी तरीके से S3 साउंड सुनने को मिल रही है, तो मैं उससे दो क्वेश्चन करूंगा। पैरल बच्चा तो है ही नहीं, वो तो करूंगा नहीं क्वेश्चन। आप एथलीट हो,
है ना, उस तरीके से हो सकता है, नॉर्मल हो सकता है वो। अगर वो एथलीट भी नहीं है तो इसका मतलब ये पैथोलॉजिकल साउंड है। समझ में आ रहा है, कुछ दिक्कत है उसमें। ओके, तो नॉर्मली इसको माइक्रोफोन से सुना जाता है। इतनी बातें बताने में क्यों करता हूँ, छोटा टॉपिक है, सिंपल बोलता, माइक्रोफोन सुनते हैं, खत्म कहानी। बट ठीक है, मेरे से रहा नहीं जाता, है ना। तो ये क्या होता है, कॉज रशिंग ऑफ ब्लड इनटू वेंट्रिकल्स। तो रैपिड फिलिंग फेज देखा था हम लोगों ने, कहाँ देखा था, अरे एक सुनो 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 सुनो, कहाँ गया, हाँ ये रहा, रैपिड फिलिंग फेज में जब यहाँ से वॉल्व खुलते हैं एकदम से 70% 80% ब्लड गिर जाता है एकदम से, रैपिड फिलिंग फेज। तो उस टाइम पे, ठीक है, तो हमने देखा था, तो उस टाइम पे जो साउंड आ रही है, ठीक है, और ड्यूरेशन बहुत ही कम है, 0.04 सेकेंड्स का, ठीक है। ये कब आता है, बिटवीन टी एंड पी वेव। तो अगर आप देखना चाहो तो देख लो, है ना। रैपिड फिलिंग फेज यही तो हो रहा होता है इस टाइम पे। ये देखो, ये पी है, ये क्यू है, ये आर है, ये एस है, ये टी है, फिर से पी बनेगी एक, फिर से पी बनेगी, है ना। लेकिन जो इस फेज में होता है, इस फेज में यहाँ पे क्या हो रहा है, रैपिड फिलिंग फेज तो हो रही है, तो इस यहाँ पर कहीं आएगी S3 साउंड, याद कर लो। मैं तो कहाँ में पढ़ाना, मैं पढ़ा रहा हूँ, आपका ऊपर है ना, थोड़ा याद भी कर लिया करो, ठीक है, नहीं समझा करो पहले, ठीक है। चलो, अब मैंने बता दिया लो पिच है, फिर दो बातें बताऊंगा, सुन लो दोबारा से। S3 साउंड आपकी फिजियोलॉजिकल भी हो सकती है, आपकी पैथोलॉजिकल भी हो सकती है, ठीक है ना। फिजियोलॉजिकल कब हो सकती है, सुनने मिल रही है आपको स्टेथोस्कोप से, या तो बच्चा हो, या तो चिल्ड्रन हो, या तो एथलीट हो, तो आप स्टेथोस्कोप सुनोगे, आपको सुनाई पड़ेगी। लेकिन आप स्टेथोस्कोप का इस्तेमाल कर रहे हो और आपको सुनने में मिल रही है, इसका मतलब पैथोलॉजिकल है। लेकिन माइक्रोफोन से सुन सकते हो आप नॉर्मली भी, किसी भी हेल्दी इंसान में सुन सकते हो माइक्रोफोन से, ठीक है। चलो, अब आते हैं S4 साउंड। ये तो भाई, ये महाशय तो 100% पैथोलॉजिकल है। अगर आप ये साउंड स्टेथोस्कोप से सुन पा रहे हो, इसका मतलब पैथोलॉजिकल है, ठीक है। लेकिन नॉर्मल इंसान भी सुन सकते हैं, एक ग्राफिकल मेथड होता है, ठीक है, बहुत हाई फाई मेथड होगा, ठीक है, फोनोकार्डियोग्राफी से, है ना, ग्राफिकल मेथड है, तो उससे हम सुन सकते हैं, ठीक है। ये क्यों होता है, बिकॉज ऑफ एट्रियल मस्कुलेचर, मतलब एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, उस वजह से आती है साउंड, ठीक है। 0.03 सेकेंड एट्रियल, रीजन क्या है, एट्रियल सिस्टोल, जब एट्रियल जो ऊपर वाला चैम्बर होता है वो सिस्टोल कर रहा है, तो वहां पे। अब मैं बोलूँ ऐसा क्यों होता है, क्यों साउंड आती है, इज जस्ट बिकॉज ऑफ वी कैन से वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी की वजह से, है ना। ये कुछ रीजंस होते हैं, लेफ्ट राइट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी। लेकिन हाइपरट्रोफी नहीं पता भी आप लोगों को, सेल का बढ़ जाता है, कोई सेंस बनता नहीं है उस चीज को बता पाना यहाँ पे, है ना। कैरेक्टरिस्टिक इनऑडिबल होता है, या आपको किसी तरीके से सुनाई नहीं पड़ेगा, पैथोलॉजिकल फिजियोलॉजिकल नहीं सुनाई पड़ेगा, सुनाई पड़ रहा है अगर स्टेथोस्कोप से, इसका मतलब 100% वो इंसान में कोई दिक्कत है, वो साउंड, ठीक है ना। चलो, बिटवीन पी एंड क्यू वेव, अब अगर आप देखो यहाँ पे जल्दी से, यहाँ पे इसी पी एंड क्यू वेव में ही तो हुआ था, यहाँ पे एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन, जो भी जैसे बोलो, है ना, यहीं पे होता है, तो कोई बड़ी बात नहीं है। अभी ECG पढ़ेंगे तो और अच्छा अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी इस चीज को लेके। सिग्निफिकेंस क्या है यार, जब अगर ये साउंड आपको सुनने मिल रही है, इसका मतलब कोई ना कोई दिक्कत है, इसका मतलब, है ना, एट्रियल MI हो, एक्यूट MI, एक्यूट मायोकार्डाइटिस, कुछ चीजें हैं ऐसी, मायोकार्डियल इंफ्रैक्शन, मायोकार्डाइटिस, है ना, इन्फ्लामेशन ऑफ मायोकार्डियम, कोई ना कोई दिक्कत है, S4 साउंड है तो दिक्कत है, ठीक है। एक गैलोप वर्ड मैंने मिस कर दिया वहां पे भी, कहाँ गया, हाँ, वेंट्रिकुलर गैलोप। तो ये गैलोप मतलब थर्ड हार्ट साउंड आ गई, तो घोड़े की ना थर्ड साउंड आती है उस टाइप से, तो ये वेंट्रिकल की वजह से हो रहा है, तो वेंट्रिकल गैलोप, है ना। और यहाँ पे एट्रियम कॉन्ट्रैक्ट होता है, उसकी वजह से हो रहा है, तो आपका एट्रियम गैलोप बोल देते हैं, ठीक है। अगर मैं आपसे सिंपल बोलूं, एक होती है S1 साउंड, एक होती है S2 साउंड, ये तो नॉर्मल है। लेकिन S3 साउंड आ गई या फिर S4 साउंड आ गई, इनमें से कोई एक आ गई, तो आप क्या बोलोगे, ट्रिपल हार्ट साउंड, ट्रिपल हार्ट साउंड, है ना, गैलोप, घोड़ा चल रहा है तुरु तुरु, ठीक है, गैलोप, उस टाइप से जोड़ देते हैं इसको। तो ये कुछ मैंने चीजें बता दी आप लोगों को, इतना ही जानना है। कुछ बातें कर ले करूं, चलो आ जाओ। अगर मैंने एक माइक्रोफोन लिया तो मैं उससे कौन कौन सी हार्ट साउंड सुन सकता हूं, एक अच्छा डिवाइस होता है माइक्रोफोन, बहुत डिटेल, ठीक है। तो आप बोलोगे S1, हाँ बिल्कुल सुन सकते होंगे, वो तो नॉर्मली भी सुन सकते हैं, कान लगा देंगे तो सुन सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं। S2 एंड S3 तीनों। लेकिन अगर मैं फोनोकार्डियोग्राम लगाऊं, फोनोकार्डियोग्राफी लगाऊं, तो मैं S1 भी सुनूंगा, ग्राफ होता है एक्चुअली में वो, S2, S3 एंड S4, चारों पॉसिबल है,
चारों पॉसिबल है, ठीक है। लेकिन किसी वजह से स्टेथोस्कोप में आपको S1 S2 नॉर्मल, लेकिन S3 और S4 अगर सुनने मिल गया, इनमें से कोई एक भी सुनने मिल गया तो पैथोलॉजिकल होगा। फिर ट्विस्ट आया, S3 100% पैथोलॉजिकल भी नहीं होगा, बच्चे और एथलीट उसका एक्सेप्शन है। लेकिन S4 अगर आपको स्टेथोस्कोप में सुनने मिल रहा है, इसका मतलब पैथोलॉजिकल है, कोई ना कोई दिक्कत है। कंफ्यूज कर रहा हूं ना मैं, तो लेट्स स्किप दिस पार्ट। मेरा फर्ज था पढ़ा देना एक बार, आपका फर्ज है मुझसे डाउट पूछ लेना, अदरवाइज इतना इंपॉर्टेंट अभी तो नहीं है आपके इस लेवल में, फिजियोलॉजी में तो इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। तो ये हार्ट साउंड हो गया आपका खत्म। तो बीच में एक लैग आया, वीडियो अपने आप पता नहीं क्यों बड़ी हो गई, स्टार्टिंग के 5 मिनट मैंने बकवास करी, कोई सेंस नहीं था उस चीज़ का, बट मैंने करी, ठीक है। ओके, तो चीज़ें खत्म करते हैं, ठीक है। अपने दोस्तों को शेयर करिए, पसंद आए तो लाइक करिए, बाकी आपकी मर्जी, मैं बार बार नहीं बोलूँगा, ठीक है। चलो, थैंक यू, बाय।